मैं तमीम वारिस मोटर गैरेज। फ्रेंड आज हमारे पास देखिए नई की i10 आई हुई है। इसमें प्रॉब्लम है फ्रेंड, गाड़ी जब स्टार्ट हो रही है तो मिस चल रहा है और उसके बाद धुआं भी दे रही है गाड़ी। तो हमने गाड़ी का ये देखिए क्या बोलते हैं पूरा वाला की सारा खोल के साफ किया है और टैपिड भी चेक किया फ्रेंड। ये देखिए हमने गाड़ी स्टार्ट कर दिया, इंजन में साउंड देख रहे हैं, रेस करो, ये देखिए कटकटा रही है। तो इसमें फ्रेंड बहुत छोटा सा बहुत महीन सा फॉल्ट था जिसको हमने सॉर्ट आउट कर दिया। देखिए इसका ना इंजेक्टर काम नहीं कर रहा था और अंदर कोई चेक लाइट भी नहीं आ रहा था। तो फ्रेंड हमने देखिए ये इसका इंजेक्टर निकाल दिया। अब देखिए रेस करने के लिए देखिए, अब देखिए इंजेक्टर इसको हम लगाते हैं तो ये देखिए रेस करो, कटकटाने लगी। तो इसमें फॉल्ट है फ्रेंड, इसका जो इंजेक्टर है वो डायरेक्ट हो गया है जो कि पेट्रोल पिस्टन को ज़्यादा दे रहा है, उसके वजह से इंजन कटकटा रही है। ओके फ्रेंड, तो यही आज एक छोटी सी टॉपिक थी फ्रेंड। इसके अकॉर्डिंग अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम या कोई भी दिक्कत हो तो आप हमारे चैनल पे कमेंट कर सकते हैं और हमसे बात कर सकते हैं। ओके फ्रेंड हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। ओके फ्रेंड, थैंक यू।